तो वेलकम बैक। आज हम लोग दोबारा से ही कर रहे हैं। अगर आप हमारे पिछले लेसन्स फॉलो कर रहे हैं सो यू गाइस वुड नो कि AEIOU जो वॉवल्स हैं वो हमने शुरू किए हुए हैं और उनको मैं करवा के से रही हूँ। अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो आपको समझ में आ गई होगी कि ये जो ब्रीव जिनके ऊपर लगा हुआ है ये सारी शॉर्ट वॉवल साउंड्स हैं। वॉवल्स की एक से ज़्यादा साउंड्स होती हैं हमेशा, वो मैंने पिछले लेसन में आयो को बता दी थी। एंड देन हम इनको रिवाइज कर रहे हैं। अभी जो शॉर्ट वॉवल साउंड्स हैं उनको हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनके ऊपर ब्रीव लगा के। तो याया ने अभी मेरे साथ रिवाइज किया ए अ, ठीक है। फिर हमने लॉन्ग वॉवल साउंड्स भी की थी, जो कि हर वॉवल की जो जितनी भी साउंड्स होती है उसमें जो सेकंड साउंड होती है, क्योंकि बच्चा याद कर चुका है तो उसको पता होगा सेकंड साउंड वो ये वाली साउंड्स है। इनको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं ऊपर लाइन के साथ, एंड इनको लॉन्ग वॉवल साउंड्स कहते हैं। और इनकी मज़े की चीज़ ये क्या है, साउंड इसकी है AEIOU। एज यू कैन सी कि इनकी जो लॉन्ग वॉवल साउंड्स हैं दे आर द सेम एज द लेटर नेम्स। तो बस अभी हमने ये रिवाइज करें, इसके बाद फिर एक्टिविटी शुरू करें। मुझे इतना अच्छा बता रहा था, जैसे मैं कैमरा ऑन करती उसको पता नहीं क्या हो जाता है। अच्छा यार कम इधर, कम ओवर हियर, सिट ओवर हियर। चलो हाँ गुड। यस U गुड E गुड। चलो ओके गाइस, सो हियर्स द फर्स्ट एक्टिविटी। इसमें ये बुक में है कि ये सारे इन्होंने लेटर्स लिखे हुए हैं, शॉर्ट वॉवल्स एंड लॉन्ग वॉवल्स। जो शॉर्ट है उनके ऊपर ये ब्रीफ का साइन है, ये वाला शॉर्ट यानी कि जो फर्स्ट साउंड्स हैं, और जो लॉन्ग वॉवल्स हैं उनके ऊपर ये ऐसे लाइन है, जो सारे लॉन्ग है, ठीक है। ये भी लॉन्ग है, ये भी लॉन्ग वॉवल है, ये भी लॉन्ग वॉवल है, इन पे ऊपर लाइन है। तो बेसिकली आया को मैं इस तरह पॉइंट करूँगी और देन वो फिर बताएगा मुझे। एक दफ़ा रिमाइंड में उसको करवा दूँगी, एक दफ़ा नहीं बल्कि काफ़ी दफ़ा रिमाइंड करवाना होगा बच्चे को कि जिनके ऊपर ब्रीव है वो शॉर्ट साउंड्स हैं और जो जिनके ऊपर लाइन है वो लॉन्ग साउंड्स हैं, एंड लॉन्ग साउंड्स आर द सेम एज द नेम ऑफ द लेटर, ठीक है। तो फिर वो उसको अगर बताते जाएगा सही तो सही है, नहीं बताएगा तो फिर आई हैव टू रिपीट अगेन एंड अगेन। सो दिस इज़ लाइक U A O A E O I A and A, ठीक है। सो वी जस्ट कैन प्रैक्टिस दैट। ओके गाइस, सो द नेक्स्ट एक्टिविटी इज कि मैं आया को एक लेटर दिखाऊंगी और मैं इसकी शॉर्ट या लॉन्ग वॉवल साउंड बोलूंगी। एंड इफ आई से द शॉर्ट वॉवल साउंड यू हैव टू डू योर आर्म्स लाइक दिस शॉर्ट, एंड इफ आई डू let me do one. okay, what are you going to do if I say the short sound? Okay, and if I say the long sound then what are you going to do? Then like this. Okay, ठीक है। चलो, so it is A. A is the first sound. First sound is the short sound. Short. Yeah. Ow. Good. अच्छा. So E. Long. Yeah. Do the long. Yeah. Good. अच्छा. Next sound I will say A. Short sound. Yeah. Good. Next one. O. O is short sound. Long sound. Yeah. ठीक है। जहाँ बच्चा बोल रहा है गाइस इट्स ओके। मैं थोड़ा सा शुरू में पैनिक कर रही थी कि क्यों गलत बोल रहा है, लेकिन बस रिपीटिशन से सही सीख जाते हैं। सो इसकी नेक्स्ट साउंड आई विल से अ। Sure. गुड, ठीक है। बस ये प्रैक्टिस होगी, इससे ज़्यादा मैं नहीं करवाऊंगी, बेचारे को पहले मैंने बहुत करवाई है। लेट्स डू द नेक्स्ट एक्टिविटी। आइए नाउ गाइस, दिस इज द नेक्स्ट एक्टिविटी, इज अ फन वन। इसमें ये वाला हम पहले करेंगे। अब क्योंकि हम लेसन्स के एंड पे पहुंच रहे हैं तो देयर इज अ लॉट ऑफ रिवीजन एक्टिविटीज सब लेटर्स के साथ हैं। तो इसमें फिर मैं क्या करूँगी कि मैं कोई एक साउंड बोलूँगी, याया सेट, एंड देन याया रियली लव्स दीज आजकल। तो याया ने इसमें से एक पकड़ना है और वो साउंड कवर कर देनी है जो भी साउंड मैं बोलूँगी, ठीक है। इस तरह जब एंड पे सारी कवर हो जाएंगी फिर बच्चे ने क्या करना है, एक एक वो उठाएगा, उनको खाएगा और उसकी साउंड बोलेगा, ठीक है। सो दिस इज एक्टिविटी। ओके आया, यू हैव टू कवर द लेटर्स, वट एवर लेटर आई विल से यू हैव टू कवर इट विद द पीनट्स, ओके। सो Zal. ओ जाल क्यों कह रहे हो, आजकल यार अरबिक पढ़ा है बाबा से। अच्छा, नेक्स्ट वन Gole. एंड ओके, नेक्स्ट इज प। Okay, now you have to pick them up one by one and say the name, eat them and say the name of them, the sound of them. What is the sound? Okay.
चलो do the next set. Is it your favorite game? Okay guys, so जिस तरह से आया ने किया उससे पूरे खा लिया, बोल भी दिए लेटर्स एंड देन इसको भी इसी तरह से करना है. अच्छा आपको पता है मुझे बाकी लेटर्स तो आया मतलब खमोनी इज़ लाइक सो अहेड ऑफ दैट, लेकिन जो मैं उसको से फर्स्ट साउंड सेकंड साउंड सिखा रही हूँ ना तो उसमें से थोड़ी सी मुश्किल हो रही है. नेक्स्ट गेम इसमें मैंने ये एक ऑब्स्टेकल्स और एक ट्रैक सा बना दिया है. सबसे पहले मैं आया को डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगी कि किस तरह से आपने ट्रैक पे यू हैव टू डू इट. ये स्टार्टिंग पॉइंट है जो मैंने यहाँ से स्टार्ट करेंगे. ठीक है, योगा मैट है सामने ट्रैक, तो यहाँ पे अब वो स्टार्ट करेगा. व्हाट ही इज गोइंग टू डू, सबसे पहले इसकी साउंड बोलेगा फर्स्ट साउंड. आई विल एक्चुअली जस्ट डू द फर्स्ट साउंड क्योंकि थोड़ी सी मुझे लग रहा है या को शॉर्ट वोवल साउंड में एंड लॉन्ग वोवल साउंड में कन्फ्यूजन हो रही है, तो आई विल ओनली मेक हिम से द फर्स्ट साउंड विच इज़ द शॉर्ट वोवल साउंड. इसका वो बोलेगा साउंड बोलेगा ए एंड देन यहाँ पे उसको वो लिखेगा. ठीक है, ये हो गया. देन ही इज़ डन विद दिस वन. देन he's gonna move on to the track and I'm gonna show him also and आप लोगों को भी कि किस तरह से मैंने ये ट्रैक किया है. हर स्टॉप पे इस तरह से रुक के वो लेटर लिखेगा. सो ट्रैक क्या है, आपने बच्चों को एक दफ़ा डेमोन्स्ट्रेट करके बताना है कि हाउ डू यू हैव टू डू इट. सो व्हाट आई थॉट वाज कि इस पे ही इज़ गोना रन एंड ही इज़ गोना हॉप ओवर दिस. ठीक है, फिर यहाँ पे हॉप करके बैठेगा, लिखेगा, पढ़ेगा. देन नेक्स्ट पे ही कैन जंप, किड्स यू नो दे लव टू जंप. इस पे जंप करके बैठे बीन बैग पे, इसकी साउंड पढ़े, साथ लिखे, फिनिश. नाउ इसके ऊपर इस तरह से जंप करता हुआ यहाँ से यहाँ पे छलांग मारे, देन यहाँ बैठे, साउंड बोले इसकी, लिखे. देन यहाँ पे आई विल शो हिम कि टांगे ऐसे ओपन करके यूं करके आपने जैसे नहीं करते वो प्रैक्टिस ट्रेनिंग में, इधर हॉप करो, यहाँ बैठो, इसकी साउंड बोलो और लिखो. सो दिस इज़ व्हाट वी मेक. सो इट्स गोना बी फन एंड देन इसकी जो वॉवल्स की जो कन्फ्यूजन है वो भी दूर हो जाएगी. कम ऑन यार, आई एम गोना शो यू नाउ. Guys, we're gonna do spelling practice now. या को first word दिया है bed. Yes. Yeah, it's the first sound of E. After middle step. Okay, good. तो guys, the next letter जो आया लिख रहा है वो स्टैम्प है. ठीक है, so I'm just gonna let him finish that. आप लोग को मैं दिखा दूँ कि लेसन 40 is actually nothing. वो बस उन्होंने एक मार्क करने के लिए ना सेलिब्रेशन लेसन 40 दे दिया. so there is nothing in lesson 40. लेकिन एक असेसमेंट है, तो वो मैं भी आई ऐसे जो है ना सोच रही हूँ अभी ही करवा देती हूँ असेसमेंट. और इट्स गोना बी रियली इजी फॉर हिम, कोई मुश्किल नहीं होगा. सारी वर्कबुक में है जो पेजेस ना. तो वी जस्ट गोना फिनिश दिस and just get done with this logic of English. तो छोटी सी हम इसके बाद एक सेलिब्रेशन सी करेंगे. उसमें आया को पीनट ये बटर जैम, ही रियली लव्स बटर जैम. तो मैं सोची वो मैं बना के ना उसको किसी शेप की जो है ना उसमें कट कर दूँगी ब्रेड को, जस्ट यू नो टू मार्क दैट वी हैव फिनिश इट. तो असेसमेंट की बात करते हैं. ओके सो गाइज, दिस इज़ द फर्स्ट असेसमेंट. इसमें इस तरह से वॉवल्स लिखने ये वाले ब्रीफ के साथ एंड लाइन के साथ. एंड मैं एक लेटर बोलूँगी, आया उसको पॉइंट करेगा. या कैन यू पॉइंट एट ए? यस, गुड, वेरी गुड. ओके, नाउ कैन यू फॉलो मी. अब आपने कुछ इंस्ट्रक्शंस देनी है, बच्चा फॉलो करेगा. यानी कैन यू लुक एट दिस, होल्ड दिस, कैन यू रीड विद मी? ए, शॉर्ट ए. Short A. नाउ सर्कल इट. अच्छा, नेक्स्ट ए. A. A. This is A. Good. Short. So wait. Can you say long A? Long A. Long A. Long A. Now underline it. E. Long A. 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 Long A.
Point it. E. Okay. Can you say E? Long E. Say long E. Long E. Okay. Now what do you want to do it to? Now I wanna triangle. Cross it. Okay. Triangle it. Acha. Next one is A. A is this one. This one is A. Kiss. Can you say with me? Short A. Short A. Okay. Okay. So guys, this is the same one जो मैंने पिछले आपको पता ही है पूरे साल में लॉजिक ऑफ इंग्लिश में ये वाले होते रहे हैं. इसमें से मैं कोई एक लेटर की साउंड बोलूँगी and Yaya has to highlight it. I'm going to say all the sounds for a bit of a challenge. Okay, Yaya? From here, which one is I, E, here? Acha. From here, which one is T? Ch. Okay. ये कुछ एंड में मुश्किल होती है ना तो मैं इसको वाला बता रही हूँ. Which one is E? E. अच्छा इसमें से O, U. O, U, U. Okay guys, the next one simple. Read it and match it. तो ये वाले को बोलती हूँ मैं खत्म करो. Okay, start reading from here and match it. A. So I just gave Yaya Kit. some sentences. Yes, what is this whole sentence? Hat on. Hats on. Glad kit. Kids. Glad kids. Kids. Hats on. Glad kids. Yes. Hats on. Glad kids. Hats on glad kids. Okay, I'll give you another one. Just के हो जाए practice के लिए ज़रा थोड़ा सा और sentences दे रही हूँ. Kids run fast. हाँ ये तो यार इतनी जल्दी पढ़ लेता है. इसका favorite run भी इसको पसंद है word और fast भी. तो उसको as a sight word ना उसने उसको याद कर लिया है. Now I cannot read. It's too close. चलो read it. No, like this is more better. ये को बिना क्लियर से पढ़ना है. B. D. K. D. Kids. On stand. Yes. What is it? Kids stand on stand. Good. तो guys, this is the last one. इसमें आप नोट करोगे जैसे stand में भी था इससे पहले भी और ये and who है. These are two consonant blends. इससे बच्चे की काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस इन्होंने ना इस करिकुलम में आपने देखा है पहले भी लेसन्स फॉलो किए हैं तो इसमें करवाई है. जो two consonant blends है वो सिखाए पहले इनको सेपरेटली डिफरेंट लेसन्स में एंड देन फिर उनके सेंटेंसेस उनको इस तरह से वर्ड्स में यूज़ किया. Read it. What's that? Mom. Mom. I'm your mom. Next. Mom. Dad. Mom. Dad. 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 Mom. Dad. And mom. Mom. Dad. And kids. Kids. You have to read. This is the new word. What's that? Pool. Pool. And What's that? pool and plant. Plant. Mom, dad and kids plant. असल में सेंटेंसेस Mom, इतने dad and weird है kids ना plant. तो यार मुझे बात नहीं कहते ये क्या है तो कोई सेंटेंस नहीं है. पिछले वाला भी kids stand on sand. तो obviously बच्चे की रीडिंग लेवल के हिसाब से उन्होंने सेंटेंसेस बनाए हुए. But anyways, that will be it for today and let me show you guys हम जो वो सैंडविच बनाते हैं then that will be it. So Yaya told me that his favorite letter is U. So मैंने फिर Yaya का बटर जैम U की शेप में कर दिया. And the long sound, yeah? You like the long sound U, not the short sound. Oh, you like it. U. And also for this little guy, do you like the U?